तो गाइस चलिए आज हम सबके फेवरेट बजीज पैरट के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानते हैं। गाइस एवरेज में एक बजीज पैरट का मेमोरी ऑलमोस्ट 7 दिन का होता है। तो अगर आपके पास कोई टेम बजीज पैरट है एंड आप उससे 7 दिनों तक नहीं मिलते हो तो मैक्सिमम चांसेस है कि वो आपको भूल जाएगा। गाइस बजीज पैरट इस दुनिया में सबसे ज्यादा पाले जाने वाला बर्ड है। रिसर्च के अकॉर्डिंग 10 में से हर 4 घर में आपको बजीज पैरट पालते हुए दिख जाएगा। क्या आपको पता है बजीज पैरट का ओरिजिनल कलर वाइल्ड ग्रीन कलर है। बाकी जो भी कलर आपको मार्केट में दिखता है वो जेनेटिक मॉडिफिकेशन करके बनाया गया है। क्या आपको पता है बजीज पैरट को बात करना भी आता है। हाँ गाइस हो गए ना शॉक। बजीज पैरट को बात करना भी आता है बट उनका वोकल कॉर्ड इतना छोटा होता है कि हम ह्यूमन के लिए उनको समझना नियरली इम्पॉसिबल है।